गाइस, ये हम लोग करोला अल्टस की ना ट्यूनिंग कर रहे हैं। ये प्लग खोल रहे हैं। प्लग खोल के हम लोग आपको बताते हैं। इसकी इंजन ट्यूनिंग कर रहे हैं मुकम्मल। ऑयल चेंज करेंगे। ये देखें प्लग स्पार्क हो रहे हैं। ये देखें ना, ये जगह से भी स्पार्क कर रहे हैं। ठीक है, ये हम लोग एक्सचेंज करने लगे हैं। अब ये गाड़ी है।